जय हिंद प्रियजनों, डीके एक्सप्रेसवे चैनल में आपका स्वागत है। चलिए एक आम जनता से कुछ सवाल करती हूँ, उनकी आवाज़ सुनाते हैं आपको। यह एक तो भाई साहब बिजनेसमैन भी हैं। वो कहाँ से आए हैं आप? गुलबी घाट से। तो ये बिजनेस किस चीज़ का आप करते हैं? बवासीर का और बवासीर का, ठेहुना का, दर्द का। तो वो कितने दिन में रिलीफ मिलता है? कितना दिन में ठीक हो जाता है? 15 दिन में। खाने का क्या प्रोसेस है? उसमें तीत खाना मना है। हाँ, तिल पक खाना मना है। हाँ। उसके बाद जो खाना है सो मुर्गा मसाला जो भी खाना खाएगा। तो आप दिन भर में आप कितना कमा लेते हैं? दिन में कहाँ कमाते हैं जी? कितना परिवार है आपका? नहीं चला है। कितना परिवार है? नहीं कर रहा है। नहीं चल रहा है। नहीं। कितना परिवार है आप 10 लोग? परिवार है। 10 परिवार। आप और वाइफ आपकी? बच्चे कितने हैं? बच्चे 5 है। 5 बच्चे हैं। अच्छा, सबका शादी वगैरह कर लिए? हाँ, एगो की शादी हो चुकी। तो घर अपना है? हाँ, नहीं, यहाँ घर नहीं है, अलग जंदाहा है। जंदाहा घर है। हाजीपुर जंदाहा। अच्छा, तो वहाँ का ही सब चीज़ है? हाँ, वहाँ का ही सब सारा सामान है। तो इसका दुकान कहाँ पे है? दुकान वहाँ का नहीं है, मानी मतलब कि जहाँ तहाँ लगाते हैं, यहाँ भी लगाते हैं और कहीं और भी लगाते हैं? ओरिजिनल वहाँ मिलेगा, गुलबी घाट। हाँ, उसके बाद फिर यहाँ पर क्या प्रचार कर रहे हैं? अच्छा, तो कुछ सरकार से, जो आज की सरकार है, उसे आप क्या चाहते हैं, बताना क्या चाहते हैं सरकार से? या सरकार को आपको क्या लाभ मिलता है उनसे? सरकारी लाभ मिल रहा है आपको? सरकारी लाभ आपको नहीं मिल रही है। ये प्रधानमंत्री से कुछ मिल रहा है? आवास योजना, भी पेंशन योजना। कितना उम्र हो गया आपका? हमारा हो गया 50 साल। 50 साल। अच्छा, वो तो आपको भी वृद्धा पेंशन मिलेगा 60 साल के बाद मिलेगी। अभी आपको माता जी हैं? हाँ, माता जी है। उनको मिलता है पेंशन का लाभ? उठाते हैं? हाँ, मिलता है ना। तब प्रधानमंत्री का जो नियोजन चला हुआ है, उससे आप लाभ उठाते हैं? हाँ, उठाते हैं। और ये बिहार सरकार का जो स्कीम चला हुआ, उसका लाभ उठाते हैं? नहीं, उसका लाभ नहीं उठाते हैं। अब क्या चाहते हैं? सरकार चेंज करना चाहते हैं कि वही सरकार को लाना चाहते हैं? किसको पसंद करते हैं इस बार मुख्यमंत्री कौन बनेगा? अभी इसमें हम नहीं बता सकते। मतलब कि क्या चाहते हैं कि चेंज हो कि वही रहे? चेंज होना चाहिए, लेकिन हम बता नहीं सकते। अभी कोई डिसीजन नहीं ले सकते हैं? डिसीजन नहीं लेंगे। आपको लगता है कि उतना दिन से, मतलब कि जैसे में लालू राज आया, जंगल राज से हट करके फिर नीतीश राज आया, फिर लालू, फिर नीतीश, तो क्या मतलब नहीं लगता कि बेवकूफ़ किसको बनाया जा रहा है? देखिए, अभी तो सरकार का मतदान है। सब हाँ। नेता एक ही है, दो नहीं है। अच्छा, इसलिए नेता अपना वातावरण करता है और उससे सारा का मत एक है। और यही एक बिजनेस है? इसी से आप 10 परिवार चला लेते हैं? और बिजनेस करते हैं। अच्छा, तो सरकारी फंड से आप कुछ लोन वगैरह या कुछ लिए हैं बिजनेस करने के लिए? नहीं। जैसे में कोई जैसे मिलता है लोन आप लोग का, छोटा उद्योग के लिए चलाने के लिए, जैसे में आपको ठेला लगाने के लिए, सब लगाने के लिए, सब मटेरियल तैयार करने के लिए, ये सब चीज़ मिलता है आपको? नहीं। तो अप्लाई किए हैं? अप्लाई किए हैं? अप्लाई नहीं किए, जड़ी बूटी का ही अप्लाई है। जड़ी बूटी का ही सारा चीज़ काम करते हैं। और इससे आप, मतलब कि जिसको घुटनों में दर्द है, पाइल्स की प्रॉब्लम है, इसको आप क्या बताना चाहते हैं? इसके बारे में पूरा, अपने प्रोडक्ट के बारे में पूरा डिटेल्स बताइए। ठीक हो जाएगा। उसके बाद डिटेल्स, क्या क्या कंपोजिशन, क्या क्या मिला हुआ है, और किस तरीके से खाना खाया जाता है, और कैसे कितना दिन में आपका रिलीफ महसूस होता है, वो बताइए। 5 दिन में रिलीफ महसूस होता है। खाने का प्रोसेस क्या है? खाने का नहीं, लगाने का है। दवाई का नाम क्या है? ओम है। अच्छा, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइज। जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को, डीके एक्सप्रेसवे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। आपके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आ रही हूँ धमाकेदार।